दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आपका नया वर्ष बहुत अच्छा जा रहा है। दोस्तों, आज करने वाले हैं अनबॉक्सिंग और ये है ट्राइपॉड जो कि सबसे सस्ता ट्राइपॉड जो है मैंने आज तक का देखा है वो ये है। ये मैंने खरीदा है अमेजोन से और इसकी लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप भी इसे देख सकते हैं। ट्राइपॉड वैसे देखा जाए तो दोस्तों आते हैं अलग अलग प्राइस रेंज में और मैंने देखा है 1400, 1000 रुपया या 3000 या उससे भी ज़्यादा तक ट्राइपॉड आ सकते हैं, और जो कि हालांकि बहुत अच्छे ट्राइपॉड होते हैं, अलग अलग वर्जन के होते हैं। लेकिन ये वाला जो ट्राइपॉड है दोस्तों, ये खास करके मोबाइल फ़ोन के लिए बनाया गया है ताकि आप इसके ऊपर मोबाइल फ़ोन जो है माउंट करके शूटिंग ले सकते हैं या वीडियो बना सकते हैं। इसकी कीमत बड़ी सस्ती थी तो मैंने सोचा कि इसको खरीद कर देखते हैं और इसका देखते हैं कि क्वालिटी कैसी है और इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है और ये कितना यूजफुल है। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग और उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आए। तो दोस्तों ये था अनबॉक्सिंग सबसे सस्ते ट्राइपॉड का। जो मैंने आज तक सबसे सस्ता ट्राइपॉड देखा है उसका ये अनबॉक्सिंग था। इसकी कीमत जैसे मैंने कहा पहले 300 साढ़े 300 रुपये तक आ जाती है और इसकी लिंक जो है अमेजोन से मैंने ये खरीदा है। एक बार और जान लीजिए कि ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये मैंने खुद से खरीदा था और इसकी मैं अनबॉक्सिंग मैंने की है। तो इसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आप भी ये खरीद सकें अगर आपको इसकी ज़रूरत हो। एक बात का खास ध्यान रखें, ये ट्राइपॉड जो है मेरे ख्याल से खास करके मोबाइल फ़ोन के लिए बनाया गया है
और ये काफ़ी डेलिकेट है। देखो प्राइस रेंज के हिसाब से हम ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते, तो ये काफ़ी डेलिकेट है और जो थोड़ा केयरफुल रहना है इसके साथ, ज़्यादा खींचतान नहीं होनी चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक भी जो इसके ऊपर इस्तेमाल किया गया है वो एकदम अच्छे क्वालिटी का, एकदम अच्छा क्वालिटी का प्लास्टिक नहीं है। इसकी लाइफ लाइन जो है अगर आप अच्छी तरह से इस्तेमाल करते हैं तो ये तकरीबन 6 महीना या साल भर तक भी आपको जा सकता है, और बाकी आपके ऊपर है कि आप उसको कितना टिकाते हो। तो ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको आया होगा तो प्लीज़ कृपया इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हमारे हर एक वीडियो, हर एक नया अपडेट आपको पहले मिले। शुक्रिया और थैंक यू सो मच वंस अगेन वीडियो देखने के लिए, और धन्यवाद।